अरे नहीं नहीं, रुक जा। बचाओ बचाओ। अरे बाप रे, ये तो मेरी वजह से कुआं में गिर गया। आइडिया, किसी को पता चलने से पहले ये पत्थर डाल देती हूँ। ये तो मर गया, जल्दी से भाग जाती हूँ। उस लड़की को मैं नहीं छोड़ूंगा। तूने मुझे मारा है, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। कौन है? अरे ये क्या हो रहा है? कहां तक भागेगी? आज मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। अब आकर दिखा। अरे भगवान, इसने मुझे बेकसूर को मारा है। मुझे अंदर आने दो। अब तुम अंदर नहीं आ सकते। अरे भगवान, मेरे साथ इंसाफ करो प्लीज।